हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट कोरेक्स टी सिरप। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं कोरेक्स टी सिरप के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस अबाउट कोरेक्स टी सिरप यूजेस। आज हम जानेंगे इसके कोरेक्स टी सिरप के यूजेस के बारे में कि हम इसको कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और किस किस पेशेंट को हम दे सकते हैं। और नेक्स्ट हम जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इस सिरप को पीने के बाद में हमारी बॉडी पर किस तरह से इसके साइड इफ़ेक्ट रहते हैं, वो हम जानेंगे। और उसके नेक्स्ट हम जानेंगे कि इसके वर्क के बारे में कि ये कोरेक्स टी सिरप किस तरह से हमारी बॉडी पर वर्क करती है या किस तरह से ये वर्क करती है, या कह सकते हैं कि खांसी को जड़ से ख़त्म करने वाली सिरप। सो इन सभी टॉपिक को आगे हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। सो गाइज, अब हम जानते हैं कोरेक्स टी कफ सिरप के वर्क के बारे में कि ये किस तरह से वर्क करती है। तो बेसिकली कोरेक्स टी सिरप जो होती है हमारी 2 मेडिसिन के कॉम्बिनेशन से मिलकर के बनी होती है। तो जिसमें सबसे पहली होती है एक मेडिसिन होती है इसमें कोडीन, और एक है हमारी ट्राइप्रोलोडीन। एक होती है कोडीन और एक होती है ट्राइप्रोलोडीन, जो कि ट्राइप्रोलोडीन जो होती है हमारी ड्राई कफ में हमें रिलीफ देती है, और कोडीन एक कफ सप्रेसेंट है और ये ब्रेन में कफ के सेंट्रल एक्टिविटी को कम करके खांसी को दबाता है। और ट्राइप्रोलोडीन जो होती है हमारी एक एंटी एलर्जिक होती है, यानी जो भी हिस्टामिन जैसे जो केमिकल रिलीज होते हैं उनको ब्लॉक करके वर्क करती है। यानी कि जो भी एलर्जी की वजह से हमें खांसी होती है उन सभी एलर्जिक रिएक्शन को ब्लॉक करके ये ट्राइप्रोलोडीन जो है उन सबको ब्लॉक करके हमारी क्या है कि खांसी को ट्रीट करता है। तो ये हमने आपको बताया स्मॉल वे में कि कोरेक्स टी कफ सिरप का फ़र्क क्या होता है। सो अब हम बात करते हैं इस कोरेक्स टी सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो सबसे पहला इसमें साइड इफ़ेक्ट देखा जाता है कि इसमें नोजिया होती है, यानी कि हल्का सा जी मचलाता है, वॉमिटिंग होती है। कभी कभी क्या होता है कि पेशेंट को पीने के बाद में सिरप पीने के बाद में हल्की सी उल्टी भी हो जाती हैं, कॉन्स्टिपेशन होने के चांसेस रहते हैं, यानी पेट गड़बड़ाने के चांसेस रहते हैं। स्लीपिंग तो बेसिकली इसमें होती ही है, स्वेटिंग यानी पसीना भी इसमें आ सकता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं हमारी जैसे नोजिया हुआ, वॉमिटिंग हुई, कॉन्स्टिपेशन हुआ, या स्लीपिंग हुई, और या स्वेटिंग हुई। तो ये सभी साइड इफ़ेक्ट होते हैं हमारे कोरेक्स टी सिरप के, जो कि हम अब बात करने वाले हैं कि इसके यूजेस के बारे में। कि हम कोरेक्स टी जो सिरप होती है हम उसका क्या यूज़ होता है और किस किस कंडीशन में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली अगर बात की जाए कोरेक्स टी सिरप की यूज़ की, तो हम इसको ड्राई कफ में यूज़ कर सकते हैं। यानी अगर किसी को सूखी खांसी हो रही हो तो उस कंडीशन में पेशेंट को दिया जा सकता है। बहुत अच्छी कोरेक्स टी सिरप मानी जाती है। तो ये आप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं पेशेंट को अगर उसको ड्राई कफ होती है तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू, टेक केयर, बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग मी।